नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। इसका नाम है मनोज वुड मिक्सिंग पॉइंट। तो दोस्तों, आज का जो पीसी का जो मुझे ऑर्डर मिला है वो सहरसा जिला बिहार से है और उन भाई का नाम है छोटे कुमार पंडित और उन्होंने मुझे ये ऑर्डर दिया है। आज का मैं पीसी बिल्ड करने जा रहा हूँ। उनमें क्या क्या कंपोनेंट यूज करने जा रहा हूँ मैं आपको एक एक डिटेल्स में बता देता हूँ। उससे पहले दोस्तों, पीसी कंपोनेंट का प्राइस ड्रॉप हुआ है, तो जिन भाइयों को भी पीसी बनवाने हैं वो मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, चाहे वो 12 जनरेशन हो, 13 जनरेशन, 14 जनरेशन, तीनों ही जनरेशन का प्राइस ड्रॉप हुआ है। अब मैं छोटे भाई के लिए क्या कंपोनेंट यूज करने जा रहा हूँ वो मैं आपको एक एक करके डिटेल्स में बता देता हूँ। जो मैं पहला कंपोनेंट है वो 14500 प्रोसेसर है। इसके अंदर में 14 कोर 20 थ्रेड्स का ये प्रोसेसर है। 24 MB कैश के साथ में ये प्रोसेसर आता है और एडिटिंग के लिए इससे बेहतर कंप्यूटर नहीं हो सकता, क्योंकि मैं इस प्रोसेसर को पिछले 1.5 साल से यूज कर रहा हूँ। ये 14 जनरेशन है, मैं 13 जनरेशन यूज कर रहा हूँ। अब दोस्तों, मैं इसके अंदर में जो रैम यूज करने जा रहा हूँ वो DDR5 5200 मेगाहर्ट्ज का रैम यूज करने जा रहा हूँ, जो कि कोरसैर का 10 साल है, आपको इसकी वारंटी मिलता है। और ऑरस सीरीज का SSD NVMe Gen 4 मैं यूज करने जा रहा हूँ। ऑरस यानी कि गीगाबाइट का ही प्रीमियम ब्रांड है। जो मैं मदरबोर्ड यूज करने जा रहा हूँ दोस्तों, वो B760 DS3 वाईफाई ब्लूटूथ वाला ये मदरबोर्ड है। इस मदरबोर्ड के अंदर में ऑन बोर्ड पे आप 2 M.2 लगा सकते हो, 3 विदाउट ग्राफिक कार्ड का मॉनिटर चला सकते हो, जो कि इस प्राइस रेंज के अंदर में आपको नहीं मिलने वाला। अब इसकी VRAM की बात करता हूं, आप देख सकते हो 6+2+1 फेस हाइब्रिड डिजिटल VRAM है। इसके ऊपर में हीट सिंक है जो कि एल्युमिनियम का होता है, वो कि कभी भी आपको VRAM सेक्शन को हीट नहीं होने देता है। और जो हमारा पावर सप्लाई है दोस्तों, वो गीगावाट का P550 पावर सप्लाई है। और ये उन भाइयों के लिए है जिनकी यहाँ की वोल्टेज का इशू है। 100 वोल्ट से लेकर के 240 वोल्ट के बीच में कभी भी कम ज़्यादा हो तो कभी भी आपके पीसी ट्रिप नहीं होगा, इसलिए ये थोड़ी सी कॉस्टली भी आता है। अब मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को कि भाई ने कितना मुझे पेमेंट किया है। उनका आप डिटेल्स देख सकते हो, एड्रेस आप देख सकते हो यहाँ पे 8,000 प्लस 2,000 यानी कि टोटल 10,000 रुपये उन्होंने मुझे सेंड किया है। अब मैं सारे कंपोनेंट को दोस्तों करता हूँ अनबॉक्स। और हाँ दोस्तों, जो कैबिनेट मैं यूज करने जा रहा हूँ, आप सभी को पता है कि मैं कैबिनेट यूज करता हूँ MSI का ATX मदरबोर्ड, मिनी मदरबोर्ड, मैक्रो मदरबोर्ड और ATX मदरबोर्ड, तीनों टाइप के मदरबोर्ड वो कैबिनेट सपोर्ट करता है। साथ में 240 mm का कूलर भी आप लगा सकते हो, लिक्विड कूलर। तो पहला जो मैं अनबॉक्स करूंगा वो अपना मदरबोर्ड होता है। देख सकते हो कमाल का लुक है। इसके अंदर में जो आपको ये 3 चीज़ मिलेगा, जो कि मैं साइड में रख लूँगा। और ये डब्बे हमें काम आने वाला है लगाने के लिए, तो मैं इसको अभी साइड में कर लेता हूँ। इसे भी हम साइड में कर देते हैं। ये हमारा प्रोसेसर, और फैन। इस फैन का वजन ऑलमोस्ट 300 ग्राम प्लस है। काफ़ी अच्छा हमारा फैन होता है। कभी भी आप पीसी बनाओ तो कोशिश करना भैया यही फैन लगाने के लिए। फैन बहुत अच्छा होता है, आफ्टर मार्केट कूलर से बेहतर होते हैं। भविष्य में कभी प्रॉब्लम आया प्रोसेसर के अंदर में तो ये फैन आपको ज़रूरी होता है। जिससे भी अगर आप पीसी बनाओ, अगर आप आफ्टर मार्केट कूलर लगा रहे हो तो ये फैन ज़रूर लेना, नहीं तो भैया रिटर्न करने में बहुत प्रॉब्लम आ जाएगा आपके लिए। दोस्तों, ये हमारा SSD ऑरस का है, बहुत कम मिलते हैं ये। और ये हमारा रैम DDR5। इस मदरबोर्ड में जो मेरा सबसे फेवरेट चीज़ है वो टाइप सी है दोस्तों। अभी आने वाला टाइम पे दोस्तों जो 15 जनरेशन लॉन्च हुआ है मदरबोर्ड, उसके अंदर में थंडरबोल्ट भी दे रखा है। तो जो भी भाई एडिटिंग के लिए पीसी बनाना तो कोशिश कर रहा है थंडरबोल्ट कम से कम 2 हो। वो क्यों होगा? क्योंकि मैं खुद के लिए भी अभी एक पीसी बनाऊंगा 15 जनरेशन का, उसके में वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो है आपको ऑन बोर्ड पे एक HDMI 2 DP पोर्ट और कितने सारे पोर्ट्स आपको USB में मिल जाता है, देख सकते हो। ये वो आपको वाईफाई का एंटीना RG45। जितना ज़्यादा पोर्ट हो एडिटर के लिए उतना ही ज़्यादा
बेहतर होता है। अब मैं सबसे पहले अपना प्रोसेसर लगाऊंगा। अब प्रोसेसर लगाने के टाइम पे हमेशा यहाँ पे एक एरो का निशान होता है, यानी कि कट होता है, वो आप देख लेना और उसी हिसाब से लगाना चाहिए। एक भाई ने गलती किया था i9 वाला, बेचारा के कितना लॉस हो गया। और वो भाई कहाँ कहाँ गए थे, मैं उन्हीं से बात करवाऊंगा, क्योंकि वो भाई का वीडियो मेरे पास में है, मैं बहुत जल्दी अपलोड करने वाला हूँ, जिनका वो i9 का प्रोसेसर था उसका। अब मैं लगाऊंगा रैम SSD Gen 4 का, Gen 4 में लगाना चाहिए ताकि स्पीड आपको अच्छा मिले। बहुत सारे लोग बाहर में लगा देते हैं, क्योंकि अभी मेरे पास में आया था ऐसे एक दो लोग PC लेके अपना। इसको साइड कर लेंगे। ये देखो कूलर में कंपनी थर्मल पेस्ट हमें लगा के देते हैं, देख रहे हो कितना कम लगा हुआ थर्मल पेस्ट, इससे ज़्यादा कभी हमें लगाना भी नहीं होता है। और वायर मैनेजमेंट के लिए वायर मैनेजमेंट सही से करके अपने को ऐसे कर देना है। तो ये हमारा मदरबोर्ड रेडी हो गया कैबिनेट में लगने के लिए। अब मैं इसको करूँगा साइड में, इन चीज़ों को मैं कर लेता हूँ यहाँ पे। बैक कवर को भी इधर रख लेते हैं, इसकी हमें आवश्यकता नहीं है। ये स्टिकर हमें चाहिए होगा तो इसको हम संभाल कर रख लेते हैं। अब जो है हमारा पावर सप्लाई, पावर सप्लाई के अंदर से केबल ज़रूर मिलते हैं। ये हमारा पावर सप्लाई आ गया। इसके अंदर से आपको 4 बोल्ट मिलेगा। इसको करेंगे जी साइड में, लोग करते हैं साइड में, इसको साइड में रख लेते हैं। आप ये देख सकते हो पावर सप्लाई, कभी भी ये स्टिकर नहीं छुड़ाना, अगर ये स्टिकर छूट गया तो इसकी वारंटी नहीं मिलेगा। ओके, तो दोस्तों कैबिनेट अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो ये मेरा कैबिनेट है। फ्रंट पे 3 RGB फैन, टॉप में 2 RGB फैन, बैक में 1 RGB फैन। इसको हम कैप टेम्पर ग्लास को खोल के साइड में रखेंगे। कभी भी कोई भी आदमी PC बना रहे हो तो भैया जी हमेशा ऐसे कैबिनेट चूज करना जिसका एयर फ्लो अच्छा हो। ये नहीं होना चाहिए कि यहाँ पर भी कांच लगे हुए, इधर भी कांच लगे हुए, तो एयर फ्लो अच्छा नहीं होगा। और जिस PC का एयर फ्लो अच्छा नहीं होगा भैया वो कभी भी परफॉर्मेंस नहीं दे सकते। जितना ज़्यादा फैंसी कैबिनेट लोगे उसके अंदर में एयर फ्लो का उतना ही ज़्यादा समस्याएं होते हैं, लेकिन ये चीज़ लोग नहीं समझते हैं। तो इन चीज़ों को भैया जी समझो। तो पहला मैं क्या काम, मेरा काम है दोस्तों पावर सप्लाई लगाना। हमेशा पावर सप्लाई लगाना चाहिए पहले, ताकि जो है आपको वायर मैनेजमेंट में किसी भी तरीके से दिक्कत ना हो, हमेशा ही लगाना चाहिए, ऐसे मेरा मानना है। ये 4 बोल्ट हमें मिलता है। अब ये जो है मदरबोर्ड के लिए होते हैं, तो मदरबोर्ड के जगह में जहाँ पे बोल्ट टाइट होंगे वहाँ का है ये, तो उसी हिसाब से लगाने होते हैं। तो इसको टाइट करने के लिए या तो आप पिलास से टाइट कर लो, या फिर ये वाला बोल्ट आता है, बोल्ट को टाइट करने के लिए इसको इसमें लगाओ और टाइट कर दो। ये लगाना, कभी भी मदरबोर्ड से पहले इसको लगाना है। और ये जो हमारा बैक पैनल है, इसको जो USB वाला है, इसको थोड़ा सा ऊपर उठा लेना है। अगर इसको नहीं ऊपर उठाओगे, जब आप मदरबोर्ड लगाने लग जाओगे तो ये टच होगा। तो हमारा बैक पैनल लग गया। अब जो है हम USB वाला को लगाएंगे। अब मदरबोर्ड को रखेंगे आसानी से, एकदम आराम से। कभी भी लगाओ मदरबोर्ड को कैबिनेट में तो आराम से लगाना है, ध्यान से, क्योंकि मदरबोर्ड अगर में कुछ भी थोड़ा सा दिक्कत हुआ तो आपके लिए दिक्कत हो सकता है। अब बोल्ट लगा दो।
तो दोस्तों इनको लगाने में मुझे टाइम लग गया, उसके बाद में हाँ तो फ्रेंड मेरा पीसी बन के हो गया रेडी। अब मैं आप लोगों को पीसी का फर्स्ट लुक दिखाता हूँ। ये देखो कम माल का लुक आया दोस्तों पीसी का। अब मैं थोड़ा सा आपको दिखाऊं, यहाँ पे देख सकते हो टॉप में 2 RGB फैन, एक बैक में RGB फैन प्लस फ्रंट पे 3 RGB फैन। तो ये कैबिनेट लेने से आपको यही फ़ायदा होगा कि आपको 1 रुपये का भी खर्चा फैन के ऊपर नहीं करना पड़ेगा। अगर आप आफ्टर मार्केट फ़ैन लेते हो तो एक फ़ैन का प्राइस जो होता है 400 रुपये से लेकर के 700 रुपये के बीच में होता है। तो इस पीसी के अंदर में आपको एक भी एक्स्ट्रा खर्चा नहीं है। अब जिन भाई का ये पीसी है उन भाई को हम वीडियो कॉल करते हैं। कॉल जा रहा है भाई को। तो फ्रेंड जिन भाई का ये पीसी है वो भाई कॉल उठा नहीं रहे, शायद हो सकता है सो गया हो या फिर बिजी हो। आप देख सकते हो कम बजट में सबसे बेस्ट DDR5 बेस पे कंप्यूटर आपके सामने बन के रेडी है। और आज के डेट में दोस्तों 50-60 हज़ार से ऊपर ज़्यादा कभी भी पीसी में इन्वेस्ट नहीं करना, क्योंकि हमेशा प्रोसेसर आते जाएंगे। अभी जो है 15 जनरेशन लॉन्च हुआ, 6 महीने के बाद में 16 जनरेशन आ जाएंगे। तो इतना पैसे कभी भी पीसी में आज के दौर में तो भैया मत ही लगाना। इसलिए मैं खुद पीसी के इतना ज़्यादा शौकीन होने के बावजूद भी जो है मेरे पास में i9 भी कंप्यूटर है, लेकिन मैं i9 यूज नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो बिजली बहुत ज़्यादा खाता है। बाकी सब लोग समझदार है। दोस्तों जिन भाइयों को इस टाइप का पीसी बनवाना हो, चाहे वो 12 जनरेशन हो, 13 जनरेशन हो, 14 जनरेशन हो या फिर 15 जनरेशन क्यों ना हो, वो सारे कंप्यूटर मैं आप लोगों को बना के दे सकता हूँ बेस्ट प्राइस में बेस्ट कंप्यूटर। इस बात की गारंटी मेरी। और जिन भाइयों को EDS का डेटा चाहिए जो नया वाला, जैसे कि मैंने अभी 4K वाला प्रोजेक्ट लॉन्च किया वो वाला, तो भी भाई मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। उस प्रोजेक्ट के जैसे अभी तक मार्केट में प्रोजेक्ट नहीं आया है। और हाँ दोस्तों बहुत सारे भाई मेरे पास में कॉल करते हैं या फिर मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं कि भैया जी उसने मुझे कॉल किया। कभी भी कोई आदमी अगर आपको कॉल करके ये बोले कि भैया मेरे से पीसी ले लो या फिर मेरे से डेटा परचेज कर लो, तो इन चक्करों में नहीं पड़ना, क्योंकि अभी मेरा 1-2 खुद का क्लाइंट में प्रॉब्लम आया है। और मेरे पास में 1-2 को तो खुद ही कॉल आया था जिनको कि मैंने डोंगल बनाना सिखाया, वही लोग को होगा यहाँ से मुझे कॉल आता है कि हमने नया डोंगल लॉन्च किया है और हमसे डेटा परचेज कर लो। 3 चीज़ों से आप लोगों को बचना चाहिए। तो इस वीडियो से आप लोगों को कुछ भी सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना, ताकि बेस्ट प्राइस में बेस्ट कंप्यूटर बना सके इस टाइप का।